अल्लाह के बनाए ये जानवर जो 2025 तक दुनिया से खत्म हो सकते हैं, और लास्ट वाले को देखकर आपको भी अफसोस होगा। पहला, सुमात्रा हाथी। ये हाथी सिर्फ 1000 से भी कम बचे हैं। पिछले 5 सालों में इनकी 60% आबादी खत्म हो चुकी है। जंगलों की कटाई और ग्लोबल वार्मिंग ने इन्हें लगभग खत्म कर दिया है। दूसरा, जावन राइनो। ये गैंडा कभी एशियाई जंगलों की पहचान था, मगर अब जंगल खत्म हो चुके हैं और शिकारियों ने इनके सींग के लिए इन्हें मार दिया। आज इनकी संख्या 70 से भी कम रह गई है। तीसरा, वाकिटा। ये समंदर की सबसे प्यारी और रेयर समुद्री स्पीशीज में से एक है, मगर अब ये सिर्फ 10 से भी कम बची है और इनके खात्मे की वजह भी इंसान है।